मोदी जी हम देश का आने वाला फ्यूचर है। Please click on subscribe button and hit the bell icon for latest updates. तो फ्रेंड्स पहुंच चुके हैं प्रेग्राम और बहुत खूबसूरत गांव है यार। लुक एट द ब्यूटी टॉप ऑफ द माउंटेन। और रास्ते की बात करूं तो बहुत बेकार है यार, रास्ते ने तो अति कर दी। तो यहाँ पे एक बात बता दूं यार, अखरोट के पेड़ इतने सारे हैं तो जाते हुए ज़रूर एक आधा तोड़ेंगे। अभी कुछ खाया नहीं है बट अभी जाऊँगा मैं भाई लोगों के साथ और जहाँ वो मिलेंगे चलो मिलते हैं ऊपर की ओर। तो फ्रेंड जैसा कि मैंने बताया था आपको, मैं हूं अभी किलाड़ से 20 किलोमीटर प्रेग्रा मतलब ग्रा का मतलब गांव होता है ना। तो एक्चुअली यहाँ तो मैं ब्लॉग शूट करने आया था बट यहाँ पे रियलिटी कुछ और चीज़ पता लगती है कि हमारी गवर्नमेंट कितनी सक्षम है, कितनी नाकामयाब है, कि यहाँ के लोगों को कौन कौन सी बेसिकली दिक्कतें फेस करनी पड़ती हैं। तो बस यही चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बेचारे इन गाँव वालों की भी थोड़ी सी जो कंडीशन है वो सुधर सके। तो चलो सबसे पहले यहाँ पे मेरे साथ एक बच्चे हैं और वैसे ही बुज़ुर्ग हैं जो लगभग 75 ईयर के हैं। तो मेरे साथ हैं सबसे पहले मिस्टर ध्यानचंद जी, जिनकी एज लगभग कितनी है आपकी? 75 साल के हैं। हाँ तो 75 साल के। तो इन्होंने सोच लो कितना टाइम देख लिया है, बहुत कुछ चेंजेस होते देखे होंगे इन्होंने सामने। और साथ में हैं बच्चे जिनका नाम पीयूष खन्ना। हाँ पीयूष खन्ना, दूसरे निखिल खन्ना। जोर से बोल, तेरे के पेट दर्द है। निखिल खन्ना। हाँ तो देखो बच्चे सच बोलते हैं, याद रखना। तो बच्चे भी रखें। और यहाँ पे है एक अच्छी चीज़ जिसका नाम है हल्लू। और हल्लू को जैसे आप टच करोगे तो ऐसा निकल जाता है यार, बहुत अच्छी है। और सच बात बोलूं, ये करो टच। टेस्टी भी बहुत है। थोड़ा और दे बड़ा, ये देखो पक्का नहीं है, मतलब पक्का नहीं है अभी बट टेस्टी बहुत है। इस दाने से दूध निकलेगा। तो टेस्टी है। तो यहाँ सबसे पहले हम अंकल जी का इंटरव्यू लेंगे। मुझे ये बताओ पहले चेंजेस क्या क्या देखे आपने 75 सालों में, क्या बदला यहाँ पे, कैसे बदला? बदला तो बहुत कुछ बदला है। हाँ जी। हमारे ज़माने में जब खाने पीने का राशन का कोटे का समस्या होती थी, भेड़ बकरी में राशन आता था साच होकर के। हाँ तो एक्चुअली हमारे कुल्लू में वो सब भेड़ों की खाल में सामान लाते थे। हाँ जी। वो भेड़ों को खाल में, भेड़ों के ऊपर जैसा कि गधे खच्चर के ऊपर उस टाइम गधे खच्चर नहीं होते थे यहाँ। है नहीं जी, उस टाइम पर कहाँ खच्चर वगैरह कुछ नहीं थी, भेड़ बकरी के ऊपर। अच्छा तो मतलब अब कितना चेंज, बहुत चेंज हो गया। बहुत चेंज हो गया अब तो, मतलब डेवलपमेंट होगी। डेवलपमेंट अब मनाली होकर के सास पास होकर के गाड़ी चल पड़ी। ये राशन वगैरह कई बार तो जहाजपुर भी राशन आया है, मतलब गवर्नमेंट से मिलता है। मतलब मिलता है। अच्छा सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या होती है आपको यहाँ पे? बस ये सर्दी की। हाँ। मतलब कब से बर्फ़ कब से पड़ती है? बस जनवरी से बर्फ शुरू हो गई, कभी नवंबर से भी शुरू हो जाती है। ओके। मतलब नवंबर से लेकर मार्च तक बिल्कुल बंद, पैक। तो फ्रेंड्स ये थी तो दिक्कतें। बट यहाँ पे मैं एक चीज़ बताता हूँ, जब काफ़ी देर होगी मुझे इन लोगों के साथ बैठ के, तो प्रॉब्लम यहाँ ऐसा नहीं है कि कि गवर्नमेंट से इनको मिलता नहीं है। गवर्नमेंट से काफ़ी एड आती हैं, गांव में भी आती हैं, बट जो दिक्कत आती है कि इन तक नहीं पहुँचती। हाँ तो मतलब आप तक नहीं पहुँचती, ये इसके बारे में बताओ ज़रा। तो जैसा कि अभी मनरेगा का काम था, पहले PWD में काम था। हाँ जी। वो हमारे को पेमेंट मस्टॉल में हाजिरी होती थी। जैसे कि मैं कॉर्पोरेशन में भर्ती हुआ, पहले मैं मस्टॉल पर था, उसके बाद फिर हो गया क्या नाम
हम रेगुलर हो गए थे, उस टाइम पर भी कोई बैंक खाते में कुछ नहीं जाता चीज़। हाँ जी। अब तो सीधे बैंक में जाती है। अब जो कुछ है, जो बुढ़ापा पेंशन है, वो बैंक में चल जाती है। मनरेगा की पेमेंट है, ये भी मतलब यहाँ मोदी की तारीफ करोगे आप कि मोदी ने काम किया? मोदी की तारीफ बहुत ज़्यादा। हाँ जी, मोदी ने बहुत कुछ किया हमारा। अच्छा जी। पूरे और ये बताओ सबसे पहले जो आपका यहाँ का तो फ्रेंड, जो यहाँ की जो एरिया आता है वो आता है मिस्टर राम स्वरूप के, जहाँ मैं रहता हूँ वो भी राम स्वरूप के आता है, बट मुझे अपने वहाँ नहीं दिखा। बट इनसे पूछते हैं कि यहाँ पे हमारे जो MP है मिस्टर राम स्वरूप जी, वो कितनी बार दिखे। तो ये बताओ MP के बारे में बताओ कि कितनी बार आया यहाँ MP? यहाँ आया नहीं। अच्छा जी। MP तो आया नहीं कभी भी, मतलब कभी नहीं उसने दर्शन दिया? वोट से पहले? तब भी नहीं। वोट से बाद? वोट के बाद भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। प्रोग्राम में तो आया नहीं, कहीं और में आया हुआ। ये तो चलो बीजेपी की बात, कांग्रेस का कोई आया कभी यहाँ? कांग्रेस के आते रहते थे। कौन आता कांग्रेस का? कांग्रेस का एक क्या नाम, वीरभद्र आए खुद? हाँ, वो तो हर साल आता था। अच्छा जी। हाँ, हर साल एक चक्कर। तो फ्रेंड्स, जो पांगी का भी जहाँ मैं एरिया हूँ, किलाड़ के नज़दीक जो प्रेग्राम, तो ये काफ़ी बहुत इंटीरियर में पड़ता है, बहुत पीछे में पड़ता है। हाँ जी, हाँ जी। तो लगभग किलाड़ यहाँ मेन है, बट वो भी उतना डेवलप नहीं है एज़ कम्पेयर टू बाकी अदर प्लेस, चाहे लाहौल हो, किलोंग हो। तो दूसरी बात, यहाँ पे कांग्रेस की तारीफ करनी पड़ेगी। कांग्रेस के वीरभद्र जी हैं, जो जिनको धाकड़ नेता भी कहा जाता है। मैं एक्चुअली ना कांग्रेस से हूँ ना बीजेपी से हूँ। हाँ जी, हाँ जी। मेरा वोट मोदी को गया था। जो सच है वो सच है। तो हाँ जी, वीरभद्र यहाँ आते थे, हर साल आते थे। हाँ जी, हाँ जी। तो ये चीज़ें बीजेपी वालों, जो हमारे MP हैं, वो अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ यहाँ आएँ, और जो प्रॉब्लम्स होती है, और यहाँ के लोगों की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आजकल है, जैसे यहाँ पे फसल लगाते हैं, कुछ लगाते हैं, तो बंदरों से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इनको। तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम बंदरों से होती है ना आपको? हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, क्या चाहते हो आप सरकार से बंदरों के लिए, कि मतलब कोई सोलर प्लांट बोलते लगा रहे हैं। अच्छा। अभी तो किसी गांव में तो कोई आया नहीं। मतलब नुकसान बहुत करते हैं बंदर, सबसे ज़्यादा? नहीं तो हमारा जीने को गुजारा हो जाता था। अच्छा जी। और दूसरी बात, जो मटर वगैरह के जो रेट्स वगैरह, उसके भी वो मटर के रेट तो कभी कभी 20 रुपया, 15 रुपया, इससे ज़्यादा तो यहाँ लेते ही नहीं। अभी किलाड़ में है नहीं, ये वो बोलते 30 रुपया है। हाँ जी। तो क्या फ़ायदा है फिर? अब बीज के देखो, हो गया मेरे ख्याल में ना 150 रुपये किलो है बीज के। हाँ, अब फिर 20 रुपये बेच के क्या कमाओगे आप? क्या कमाओगे? तो एक्चुअली यहाँ की जो दिक्कत है भाई, जो बीच का सर्किट है, जो बीच के गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, वहाँ पे काफ़ी चीज़ें घूमती हैं। तो मीन्स जो हायर उस पे पोस्ट पे बैठे हैं, वो शायद ध्यान नहीं देते कि हमारे लोअर वाले क्या कर रहे हैं। बिल्कुल, है ना जी? ये ज़्यादा दिक्कत ही है ना? मतलब जैसे DC को पता नहीं है कि आगे क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। SDM को पता नहीं क्या कर रहे हैं। बिल्कुल सही बात। आपको एड मिल रही है यार गवर्नमेंट की। एक्चुअली इन लोगों को गवर्नमेंट से मिलता है, सबको मिलता है। गांव में काफ़ी आती हैं, पंचायत में, हमारी पंचायत है, जो मटर के बीज काफ़ी चीज़ें आती हैं ना। आपको दवाइयाँ भी आती होंगी गवर्नमेंट से, पर वो मतलब मिल नहीं पाती ढंग से। मिल नहीं पाती, और रेट वहाँ से आता है सस्ता, यहाँ पर हमारे को महंगा भाव लगा रहे हैं। अच्छा। मटर का बीज पहले तो गाँव में मैं खुद, मेरे घर में पूरे आ जी स्टोर। अच्छा। हमें को 10-10, 20-20 किलो मटर का बीज फ्री, दूसरी मूंगी दाल फ्री लगाने के लिए, बीज लगाने के लिए सस्ते भाव में। मतलब बीज का गंदम हमें को सस्ता मिलती थी। अच्छा। अभी तो यहाँ मतलब महंगा कर देते हैं? महंगा कर दी। मतलब वो ये जो बीच में बंदे हैं वही लफड़ा कर रहे हैं, बीच में बंद है ना। मतलब गवर्नमेंट से पूरा मिल रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ एक दिक्कत जो यहाँ आती हैं लोगों के भेड़ बकरी के लिए। बंदरों की सबसे बड़ी दिक्कत है। अगर बंदरों की दिक्कत ठीक हो जाए तो इनकी जो फसल है वो बचेगी और वो कमा सकें। और दूसरी बात, जो रेट्स हैं इनके काफ़ी फ्लक्चुएट करते हैं। 20 रुपये, यार इतनी मेहनत करने के बाद 20 रुपये, वो भी साइड पे। हाँ जी, हाँ जी। तो यहाँ से गाड़ी का खर्चा ही पता नहीं 3000 रुपये यहाँ से किलाड़ का, है ना? हाँ जी। तो 3000 रुपये में क्या बचाएंगे और क्या खाएंगे? यही तो बात है। तो बस यही चीज़ें हैं, और नेता तक पहुँचानी। और नेता का काम क्या है? ससुर वोट लेने तो आ जाते हैं हमसे। तो प्लीज़ यार, मैं नहीं बोलता मेरे लिए आप वीडियो शेयर कीजिए, बट प्लीज़ यहाँ के गांव के वालों के लिए शेयर कीजिए। क्योंकि मैं यहाँ आता हूँ तो ब्लॉगिंग के एक्सपेक्ट से आता हूँ, बट आज ब्लॉगिंग क्या करूँ, मैं प्रॉब्लम्स लेके ही आया हूँ इनकी, तो शेयर करना है। और दूसरी बात करते हैं हम अब एजुकेशन की। तो यहाँ पे है, मतलब गवर्नमेंट ने सब कुछ फैसिलिटी दी आपको। यहाँ पे पंचायत घर होगा, यहाँ पे स्कूल हैं, और पुलिस का चौकी है ना, छोटी पुलिस चौकी भी है। बट उसके अंदर क्या है वो हम बच्चों से पूछेंगे।
तो यहाँ है हमारे मिस्टर, निखिल हाँ निखिल। तो कहाँ पढ़ते हो आप? प्रेमा। यहीं पढ़ते हो ना? हाँ जी। अच्छा, कौन सी क्लास में? 5th। सब्जेक्ट कौन सा अच्छा लगता है? इंग्लिश। हाय इंग्लिश। और सबसे बुरा कौन सा लगता है? मैथ। हाय, मतलब यार दुनिया में मतलब 90% लोगों को मैथ पसंद नहीं है। मुझे पसंद था, तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था। उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ मेरे बड़े ब्रदर और मेरे सर गुरुजी पूर्णचंद ठाकुर, जिनकी वजह से मुझे मैथ पसंद आया। तो मतलब मैथ आपको पसंद नहीं है। तो टोटल बच्चे कितने हो आप स्कूल में? 2। कितने? 2। सिर्फ 2 बच्चे? मतलब कहाँ से कहाँ तक हो 2 बच्चे सिर्फ? फर्स्ट से लेकर 8 तक? क्लास में बच्चे कितने हैं क्लास में आपकी 2। क्लास में? और पूरे स्कूल में? 2 ही। ये स्कूल ना जैसे फर्स्ट से 10वीं तक है, पहली से 8वीं तक है, कितने तक है स्कूल? इनका पहले से 5वीं तक है। ये वाला हाँ। यहाँ? हाँ, ये नीचे वाला। अच्छा यही मतलब इसी फिर 6ठी से मतलब 8वीं तक। प्लेग्राम में एक पहली से 5वीं और 5वीं से 8वीं तक है, 6ठी से 8वीं तक है। तो पहली से 5वीं में कितने स्टूडेंट है? 2 ही स्टूडेंट। बच्चे कितने हैं? 2 ही। और 6ठी से 8वीं तक कितने हैं? 2 ही। सिर्फ 2? हाँ। और टीचर कितने हैं? नीचे स्कूल प्राइमरी में एक ना, प्राइमरी में, और मिडल में 2। मिड मतलब टोटल 3 टीचर हैं? मिडल में हैं? तू मिडिल में पढ़ता है? कितने में? 6th। तो ये बच्चा 6th में पढ़ता है, नाम? ऋषभ 6th में, और आप 5th में? प्राइमरी में पढ़ते ना? और ये जो बच्चा है हमारे पीछे पीयूष, ये यहाँ नहीं पढ़ता। यहाँ नहीं पढ़ते ना आप? नहीं, यहाँ सिर्फ 5वीं तक। अच्छा, मतलब क्यों छोड़ा आपने यहाँ? क्योंकि यहाँ जब टीचर चले जाते थे आते ही नहीं थे। आते नहीं थे? कभी मतलब प्रॉब्लम होती, टीचर मिलते नहीं थे, पढ़ाई अच्छी नहीं होती? पढ़ाई अच्छी होती? फिर नहीं, पढ़ाई भी नहीं। 1 बजे छुट्टी कर देते थे कभी। तो वो सिर्फ टीचर आते हैं सिखाते थे पढ़ो, आप खुद क्या पढ़े, वो खुद तो मतलब खुद पढ़ो? पढ़ाते नहीं है, लिखाते नहीं है। अच्छा, तो मतलब अगर तो भाई देखो, ये हमारे एक्चुअली ये मेरे नहीं, ये सिर्फ हमारे देश का फ्यूचर है। अगर इन देश के फ्यूचर को अगर अच्छी शिक्षा नहीं मिलेगी, अच्छी एजुकेशन नहीं मिलेगी, तो ये कैसे कम्पीट करेंगे? वही मैं उस दिन बोल रहा था कि लाड वाली वीडियो में कि यार यहाँ पे Jio 4G नहीं है तो उसका भी बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है कि वो ऑनलाइन भी सीख सकते हैं, बट यहाँ टीचर्स नहीं है। अगर टीचर याद रखना, जो हमारी ये वाली एज होती है, बच्चों वाली एज, तो इस टाइम अगर हमें टीचर्स अच्छे नहीं मिले तो कोई फ़ायदा नहीं। बेसिक तैयार यही टीचर करेंगे। और जैसा कि हमारे बच्चे ये बोल रहे हैं कि यहाँ टीचर सिर्फ 2 हैं, स्टूडेंट भी, और यहाँ पे स्टूडेंट ना होने के कारण यही है कि टीचर्स अच्छे नहीं हैं, मीन्स एजुकेशन बिल्कुल बेकार है यहाँ। बिल्कुल। मतलब अगर अच्छी तरह पढ़ाते तब आप नहीं जाते वहाँ, है ना? अगर यहीं तेरे को पूरी अच्छी तरह पढ़ाई मिलती तब जाते तो पढ़े? नहीं जाता ना। यहाँ तो कभी कभी आते ही नहीं है टीचर। तो मतलब गवर्नमेंट से मैं भी पहले किलाड़ में पढ़ता था, फिर स्कूल बंद होने लगा, फिर इधर बुला लिया मुझे। अच्छा, सोचो यार, ये 2 बच्चे हैं, इन 2 बच्चों की वजह से स्कूल टिका है। अदरवाइज कल को 2 बच्चे चले जाएं, गवर्नमेंट से पेमेंट तो आएगी टीचर्स को, बट वही बात है, टीचर्स भी बहुत कम है यार। मतलब सारे सब्जेक्ट आपको सिर्फ, तुम्हारे कितने टीचर हैं? एक है, मतलब जो तुम्हें सारे सब्जेक्ट पढ़ाता है। हाँ। तो क्या लगता है तुम्हें, एक टीचर क्या सबके लिए काफ़ी होगा? तो यार ये रियलिटी है। इंडिया की रियलिटी शहरों में नहीं दिखेगी आपको, इंडिया की रियलिटी गाँव में दिखेगी। और सबसे बड़ी बात बोल दूँ, इंडिया को जानना है तो गाँव में आना पड़ेगा, और गाँव को अगर हम डेवलप करेंगे, हमारा सपोर्ट मोदी जी के साथ है, बट क्या करना, उनको काम अच्छे कर रहे हैं, गवर्नमेंट अच्छी करती जाए। और वीरभद्र जी ने काफ़ी अच्छे काम किए हैं, और तारीफ़ होती है वीरभद्र की, काम की ही तारीफ़ होती है। अगर काम करोगे तो ही तारीफ़ मिलेगी भाई। तो अभी बीजेपी के जो हमारे सीएम हैं, तो उन्होंने अभी शायद काम नहीं किया होगा, तो उनको तारीफ़ मिलेगी भी नहीं मुफ्त की। तो यही बात है, अगर एजुकेशन सिस्टम हमारा अच्छा नहीं होगा तो कैसे ये बच्चे बाहर के लोगों से कम्पीट करेंगे? नीचे तो पता है आपको क्लासेस चलती हैं, और यहाँ पे ये अपनी मूलभूत सुविधा भी नहीं प्राप्त कर रहे, है कि नहीं? कल को बड़े हो क्या बनना है आपको? डॉक्टर। आपको डॉक्टर बनना है? आपको? डॉक्टर। नहीं सच बताना। नहीं सच में पहले मैंने बोला था। नहीं बोलना नहीं, सच बताना। जैसे मुझे बचपन में बनना था इंजीनियर, बट बना इंजीनियर, उसके बाद ब्लॉगर बना हूँ। और तुम्हें क्या बनना है? इंजीनियर। किस चीज़ का इंजीनियर? क्या पसंद है तुम्हें? पायलट बनना है कि इंजीनियर बनना है? बनना इंजीनियर। तुम देखना, जहाज उड़ानी है? तो पायलट बनना बोल, ऐसा मत बोल इंजीनियर बनना है, फिर बोल पायलट बनना है। ओके। और आपको डॉक्टर बनना है, किस चीज़ का डॉक्टर बनना है? जैसे बीमारी नहीं, देख, एक होता है कोई टांग का डॉक्टर, नाक का डॉक्टर, कान, मतलब चीर फाड़ वाला बनना है कि दवाई वाला?
चीर फाड़ वाला। हाँ, भाई को पसंद है चीर फाड़। और आपको? तो बताओ ये कैसे बन पाएंगे, ये अपने सपने को पूरा कैसे करेंगे यार? जब तक इनको वो चीज़ें, वो एनवायरनमेंट नहीं मिल पाएगा तब तक वो कुछ नहीं कर पाएंगे। मतलब समझे? जल्दी जल्दी शेयर करने का था कि इसको हिमाचल सरकार और हिमाचल वालों ज़्यादा शेयर करो। मोदी तक तो शायद पहुंच नहीं पाएगा, बट ज़रूरी है यार। अगर आपको ये ऐसे क्यूट बच्चों का फ्यूचर उज्जवल करना है तो मोदी जी, आपको सबसे पहली बात बता दूं, यहाँ आपका एक ही सॉल्यूशन है। आप डायरेक्ट चीज़ें कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। कोई बुजुर्ग पेंशन है वो डायरेक्ट आ रही है, बट जो आपके सबसे बड़ी बात है, प्राइवेट में आपने काफ़ी ज़्यादा सख्ती रखी है। प्राइवेट में ठीक है, टैक्स दो, ये दो, वो दो, आपका फूड वाले ये सप्लाई, ये वो सब कुछ अच्छा है, उसमें डर भी है। बट जो आपके एम्प्लॉय हैं, सबसे बड़े चोर एम्प्लॉय होते हैं। तो एम्प्लॉय को सुधारने के लिए कोई डंडा होना चाहिए ना इन एम्प्लॉय को। हाँ देखो बच्चे बोल रहे यार, मैं नहीं बोल रहा, बच्चे बोल रहे एम्प्लॉय को सुधारने के लिए डंडा हो, क्योंकि सारी एड मिलती हैं बट इनके पास नहीं पहुंचती। अब यहाँ बच्चे स्कूल जाना चाहते हैं ना? यस। हाँ देखो, बच्चों में जज्बा है यार, एक डॉक्टर बनना चाहता है, एक पायलट बनना चाहता है। कैसे बनेंगे? जब तक इनको अच्छी एजुकेशन नहीं मिलेगी तब तक नहीं बन पाएंगे। तो बस आपसे यही उम्मीद है कि आप इनको भेजो और इन प्यारे क्यूट बच्चों का जो सपना लेके मोदी तक पहुँचे और वो कुछ करें सभी गाँव के लिए। और पांगी वाले, खासकर हिमाचल सरकार, पांगी के लिए कुछ कीजिए यार। और जब पांगी में गलती से आओ तो ये जरूर खाना। क्या बोला था नाम? आलू। और नमक के साथ खाओगे तो वो मजा कुछ और होगा। ये नमक के साथ खाते हैं। हाँ जी, देखो दादू भी हमारे बोल रहे हैं। दादू ने जवानी में बहुत कुछ किया है यार, है ना? और भालू भूलू यहाँ बहुत होते हैं। खा भी लेते हैं। हाँ देखो, कभी तो काटते हैं। एक्चुअली यहाँ के लोग कहते हैं कि लाहौल काफ़ी डेवलप हो चुका है। लाहौल में डेवलपमेंट का है मार्कंडे जी, तो मार्कंडे काफ़ी अपने लिए कर रहा है और करना भी चाहिए, ऐसा नहीं है। बट यहाँ सुनने के लिए एमपी है, और एमपी है मिस्टर रामस्वरूप। अगर रामस्वरूप जी करते हैं तो याद रखना, इस बार करेंगे तो अगले 5 साल में आपको और भी ज़्यादा वोट्स मिलेंगे यार। सिंपल सा है, नेतागिरी करना तो बहुत सिंपल है। अच्छा काम करो, बंदे आपके ज़िंदगी और फ़ैन हो जाएंगे। जैसे यहाँ के लोग वीरभद्र के फ़ैन हैं, आता था, करता था और जाते थे। बट एजुकेशन सिस्टम को हमें बिल्ड करना, और मोदी जी अगर देश को खड़ा करना है इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करके तो चलो हो जाएगा। बट जब तक एजुकेशन सिस्टम तेज नहीं होता तब तक कुछ नहीं हो पाएगा। मोदी जी, हम देश का आने वाला फ्यूचर है, हमारे बारे में कुछ सोचो। सही बात है ना? यस। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के लिए इतना ही। आपने इन लोगों की आवाज़ सुननी है, याद रखना। निखिल, पीयूष और ऋषभ की आवाज़ सुननी है। और बस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। लास्ट में मैं नहीं बोलूंगा, आज एंडिंग वीडियो की मैं नहीं करूंगा, ये बच्चे करेंगे। इस वीडियो को लाइक, शेयर करो, कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो भाई, बच्चे की आवाज़ सुननी है। ठीक है, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट एपिसोड में।